स्टोरी टाइम एक दिन एक छोटे से जंगल में एक शरारती बंदर रहता था जिसका नाम चमचम -चम था चमचम -चम दिन रात खेलता रहता था और उसकी शरारतें ख़त्म होने का नाम नहीं लेती थी वो हमेशा दूसरों को परेशान करता दरख्तों से फल तोड़कर नीचे फेंक देता और कभी कभार दूसरे जानवरों के पीछे दौड़ता एक दिन चमचम -चम ने सोचा आज कुछ और नई शरारत करनी है इसने जंगल के सबसे बड़े दरख्त की तरफ दौड़ते हुए अपनी छोटी सी टोपी और पाजामा पहना मगर उसके पाजामे की हालत कुछ ज्यादा अच्छी नहीं थी वो काफी पुराना और फटा हुआ था लेकिन चमचम -चम को इसकी परवाह नहीं थी वो बस खेलने और शरारत करने में मगन था चमचम -चम ने सोचा कि आज कुछ ऐसा किया जाए कि जंगल के सब जानवरों को हैरान कर दे वो दौड़ते हुए दरख्तों की टहनियां तो रहा था और दूसरे जानवरों के साथ खेलने की कोशिश कर रहा था अचानक इसने एक दरख्त पर चढ़ने की कोशिश की और जब वो एक बड़ी छलांग लगाने की तैयारी कर रहा था इसका पाजामा फट गया आह मेरा पाजामा चमचम -चम ने बेजारी से कहा और उसका चेहरा लाल हो गया इसका पाजामा फटकर टुकड़े टुकड़े हो गया था और उसका बदन नंगा हो गया था जंगल के बाकी जानवरों ने यह मंजर देखा और सब हंस पड़े खरगोश हाथी और शेर सब चमचम -चम की इस हालत पर कह लगाने लगे चमचम चम ने शर्म से सर झुका लिया और फौरन दरख्त के नीचे जाकर अपनी शरारतों को छोड़ दिया इस दिन के बाद चमचम चम ने सोचा कि शरारतें करने से पहले अपनी चीजों का ख्याल रखना जरूरी है इसने सीखा कि मजे करने के दौरान अगर अपनी हालत का ख्याल न रखा जाए तो फिर नदामत का सामना भी करना पड़ सकता है